ये भी देखना पड़ता है कि किसी बीमारी का कौन सा असर मज़मर बना है मुज़मिन बना है मसल इग्नेशिया में तशन्स भी पाया जाता है इसीलिए इग्नेशिया के मरीज़ को हिचकी आती है अब जब तक आप इसकी रूख ना समझें इसके मरक़ी असर को पहचाने नहीं ऐसे केसेस में जहाँ किताबें आपकी मदद नहीं करती और कुछ मुश्किल पेश होती हैं आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे इसका एक असर तशनजी है ये देखना है उस तशनजी का असर का किस किस से ताल्लुक है नेटरेम से नहीं है उसका नक्सवामिका से है उसका मैगफॉस से है उसका बेलाडोना से है और ऐसी दवाएं जिनमें तशनवी पाया जाता है उनसे ताल्लुक है एक दफ़ा मेरे पास एक मरीज़ के मतलब इतला मिली कि वो उसको ऐसी हिचकी है जो किसी कीमत पर बंद नहीं हो रही उसको ट्राई किया मैंने उस पर नक्सवामी का भी इस्तेमाल हो चुका है बेलाडोना भी इस्तेमाल हो चुका है और सब नाकाम रहे हैं तो तशन्जी दवाओं में फिर तलाश करना चाहिए ना कि जो डॉक्टरों ने लिखा हो कि इसका मुजमिन ये और इसका मुजमिन फलां तो मुझे ख़्याल आया कि जो तशन्ुज में शद तरीन दवा हमारे पास है जिससे मिर्गी भी पैदा होती है वो क्यूपरम है और इसका खसूस अंतरियों के जहरों से ताल्लुक है तभी ऐसे हैज़े में जिसमें में हैजा ऐसे माद, जहरीले मादे पैदा कर देता है कि उससे शरीर तशनुज होता है और ऐसा मरीज़ बड़ी तकलीफ़ से मरता है उसकी पिंडलियों में खसूसियत से तशनुज पैदा होते हैं उंगलियां मुड़ती हैं और रंग नीला होने की तरफ मायल होता है और वो तशनु जो है वो बले बर्दाश्त तकलीफ़ पहुँचाता है और ऐसे मरीज़ के मतलब डॉक्टरों ने जब आप ऐसी किताबों में पढ़ेंगे तो कहेंगे बाज़ मरीज ऐसे हैं जिनको कोपियस यानी खुले असाल लगते हैं और उनमें वरेटरम एल्बम का नाम लिया जाता है एक लेकिन बाज़ ऐसे मरीज़ हैं हैजे के जिनमें थोड़ा थोड़ा असाल निकलता है लेकिन पेट फूलता है और तशनोज होता है अब वो थोड़े थोड़े की बहस नहीं है असल में वजह यह है कि वो बुनियादी चीज़ तशन्ज है जब तशन्ज पैदा हो तो अंतरियों को खुल, खुली छुट्टी नहीं मिलती कि अंदर जो गंद पैदा हो रहा है उसको बाहर निकालें थोड़ा सा चलता है तो एकदम तशन्ज हो जाता है इसलिए मिजाज समझना मैं आपको मिजाज की बात करूँ ये मिसालें दे रहा हूँ कि आपने अगर होम्योपैथिक पढ़नी है तो होम्योपैथिक डॉक्टरों ने जो किताबों से पढ़ पढ़ कर बातें लिखी हुई हैं उनको सरसरी नज़र से ना देखें कोशिश करें कि मिजाज में डूबें और कुनो मालूम करें फिर आपको बार बार किताबें देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इस उस मरीज़ को मसन मुझे इस तशन्ज की नज़र से ख्याल आया कि अगरचे होम्योपैथिक दवाओं में जहाँ मैंने मेरी मैं हिचकी का देखा उसमें में के कहीं नहीं पड़ा था मैंने उस उसको में भेजा और उसी दिन अल्लाह के फल से वो शफायाब हो गया हैरत से उसका ख़त या फोन मिला था कि मैं तो हम हैरान रह गया हूँ वो कई दिनों की मदद जो जवाब ही नहीं दे रही बुरा हाल हो चुका था वो चंद घंटे के अंदर अंदर बिल्कुल ठीक हो गई तो तशन्जी दवाएँ और भी बाज़ अपनी खासात लामते रखती हैं मसला बाज़ तशन्व गर्मी से बढ़ते हैं और उन तशनजों में बेलाडोना और नक्स इसका क्यूपरम का मिजाज मिलता है बेलाडोना में खून का रश एक तरफ इतना ज़्यादा होता है शिद्दत के साथ कि उसको कम करने के लिए ठंडा करना पड़ता है जिस तरह आजकल अब डॉक्टरों में ठंडी टकोर गर्म टुकोर के मुहावरे चल पड़े हैं इस तरह वहाँ ठंडी टुकोर फ़ायदा देगी और मैगफॉस ऐसी है जिसको गर्मी फ़ायदा देती है मरीज़ ठंडा होता है मिजाज का नेट्रेम का मरीज मरीज भी अमूमन मिजाज का ठंडा है उसके हाथ पाँव अक्सर ठंडे रहते हैं सुराइनम का मरीज़ है वो भी बहुत सर्दी महसूस करता है और ख़ासतौर पर पाँव तो बाद दफ़ा वो गर्म होते ही नहीं जो मर्जी कर लो इस दफ़ा कादियान में ये मेरे काम आई थी मेरी बेटी मोना को वहाँ एकदम सर्दी का दौरा इस तरह पड़ा कि जिसमें हरारत जवाबी पैदा ही नहीं हो रही थी क्योंकि काजियान में शौक़ था बहुत हद फिरने का इधर उधर और एहतियात नहीं रही पाँव बिल्कुल ठंडे हुए थे तो निकली नहीं बिस्तर से नाश्ते के लिए मैंने कहा जाके देख लूँ तो सही पता लगा कि वो कहते हैं मैं तो निकल सकती नहीं हीटर जला हुआ है लिहाफ पड़ा हुआ है लेकिन पाँव गर्म नहीं हो रहा है तो मैं उसके लिए सराइनम ले गया एक हज़ार या दो सौ में उसके मुँह में डाली और कब थोड़ी देर के बाद बताना कोई तो वह हंसते खेलते कहते मैं हैरान हूँ मैंने गर्म होते देखे हैं पाँव यूं लगता है सरसराहट हुई है और पाँव गर्म होने शुरू हो गए